بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. مشاہدین کرام، اللہ تبارک و تعالی نے ہم سب کے لیے اسلامی احکام جو بھی متعین فرمائے ہیں، وہ چار قسم کے مقاصد کے پیش نظر متعین فرمائے گئے ہیں. ایک روحانی مقصد ہے، دوسرے اخلاقی مقاصد بھی ہیں، تیسرے اجتماعی اور معاشرتی مقاصد بھی ہیں، اور چوتھے نمبر پر کچھ مادی مقاصد کا حصول بھی پیش نظر ہے. تمام احکام پر جب ہم غور کریں گے، ان چار مقاصد میں سے کسی نہ کسی مقصد کا حصول وہ پیش نظر رکھا گیا ہے. جہاں تک روزے کا تعلق ہے، روزہ یہ ایک عبادت ہے، بندگی کا اہم ترین ذریعہ ہے، اور رب کا حکم ماننے اور اس کی اطاعت کرنے کا ایک سمبل اور علامت بھی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس روزے کے دوسرے مقاصد بھی ہیں. تمام مذاہب اس اعتبار سے جب ہم غور کرتے ہیں، وہ یہ مانتے ہیں اور شروع سے یہ بات رہی ہے کہ انسان کو مادیات کی کثافتوں سے بری اور پاک کرنا ضروری ہے، اور کچھ وقت کے لیے اکل و شرب، کھانے پینے سے اپنے آپ کو دور رکھنا، اور اس کے ذریعے اپنے آپ کو ملائے اعلیٰ کے قریب کرنا، یہ انسان کی ایک بنیادی ضرورت ہے. اگر انسان صرف کھانے پینے میں اپنا وقت صرف کرتا ہے اور صرف کھانے پینے کو اپنا مقصود و مطلوب بناتا ہے، تو وہ بلندیوں کے بجائے پستی کی جانب چلا جائے گا. اس لیے تمام مذاہب میں یہ بات ہمیں ملتی ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے انسان کو ان مادی کثافتوں سے ہٹا کر، اجتناب کرا کے، ملائے اعلیٰ کے ماحول میں لایا جائے، تاکہ اس کی روح بلندی کی طرف پرواز کرے، اس کے اندر بلندیاں آنا شروع ہو جائیں. قرآن پاک نے اس حوالے سے جو ہمارے سامنے واضح نقشہ کھینچا ہے، اگرچہ ایک لفظ کے ذریعے اس نقشے کو کھینچا گیا ہے، لعلکم تتقون، خواہشات کو کنٹرول میں کرنا اور جذبات کے تلاطم کو اپنے آپ کو بچانا، یہ تقوی کا بنیادی مرکز اور بنیادی اس کی روح ہے. قرآن کریم نے اس حوالے سے تین مقاصد بنیادی طور پر بیان کیے ہیں. جو روزے کی آیت ہے، اس کے لاسٹ میں کہا گیا ہے، آیت نمبر 183 میں، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، لعلکم تتقون، اس کو مقصد کے طور پر بیان کیا جا رہا ہے، نتیجے کے طور پر بیان کیا جا رہا ہے. اس کے بعد والی آیت، آیت نمبر 185 میں، اللہ تبارک و تعالی نے دو مقاصد کی جانب ہماری رہنمائی کی ہے، لِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اور دوسرا مقصد، وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یعنی اللہ نے آپ کو جو ہدایت عطا کی ہے، اس پر آپ کی بریائی بیان کریں، اللہ کی عظمت بیان کریں، اللہ کی بڑائی بیان کریں، یہ بھی ایک مقصد ہے. اور وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، اور تاکہ آپ شکر بھی کرو، یہ بھی روزے کا ایک مقصد ہے. اصل میں جب ہم غور کرتے ہیں، جتنے انبیاء کو شریعت عطا کی گئی، کتابوں سے ان کو نوازا گیا، ان پر اللہ کی طرف سے وحی نازل کی گئی، ان تمام انبیاء کے حوالے سے یہ بات ملتی ہے کہ انہوں نے شریعت ملنے سے پہلے، کتابیں ملنے سے پہلے، اپنے آپ کو مادی کثافتوں سے دور رکھا اور کچھ وقت کے لیے روزے رکھے. مثلا موسیٰ علیہ السلام، ان کو جب توریت ملی اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے کوہ طور پر، اس سے پہلے
अल्लाह की तरफ से उनको हुक्म मिला था कि आप 40 रोज तक यहां कयाम कीजिए और उन तमाम दिनों में उन्होंने रोजे रखे, गोया कि अपने आप को बुलंदियों की तरफ ले गए, रूहानी एतबार से मजबूत करते रहे। इसी तरह से ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में मनकूल है कि जब उनको इंजील अता की गई, अल्लाह की तरफ से खास तालीमात अता की गई, तो उन्होंने भी 40 दिन तक मुसलसल रोजे रखे। और आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब सबसे पहली वही नाजिल हुई, रिवायात इस सिलसिले में बिल्कुल वाज़े हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कई कई रातों तक, कई कई दिनों तक गारे हीरा जाया करते थे, और उन दिनों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मादी चीजों से, जाहिरी चीजों से अपने आप को बिल्कुल यकसू करते थे, और उसके बाद ही अल्लाह की तरफ से वही का नुजूल हुआ। गोया के एक बात ये मालूम हुई कि जब हमें रोजे रखने का हुक्म दिया जा रहा है, इसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि हामिले कुरान हैं, उनकी इत्तिबा, उनकी तकलीद भी मकसूद है, ये भी एक मकसद है, और ये मुसलमानों की खुसूसियत है, इस्लाम की खुसूसियत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका मुतय्यन फरमाया था, आज तक और इंशाअल्लाह कयामत तक उम्मत मुहम्मदिया उस तरीके पर कायम और दाइम रहेगी। यहूद के यहां भी ये बात मिलती है कि मूसा अलैहिस्सलाम को जब तौरात मिली थी, उस वक्त उन्होंने रोजा रखा था, तो यहूद भी उसी पस मंजर में आशूरा का रोजा रखते थे और आज भी कुछ रखते हैं। लेकिन ईसाइयों का मसला यह है कि सेंट पॉल ने जब उनको गलत राह दिखाई तो वह अपने डगर से हट गए, लेकिन असलन उनके यहां भी यही तरीका था कि उनके यहां भी रोजे रखे जाते थे। बहरहाल रोजों के जरिए एक मकसद ये है कि अंबिया की तकलीद की जाए, उनके नक्शे कदम पर चला जाए और वही तरीका इख्तियार किया जाए जो उन्होंने इख्तियार किया था। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल पैरवी ये इस बात की दलील है कि ये दीन अब मुकम्मल हो चुका है, नबुव्वत अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी है और तालीम मुहम्मदी वो बिल्कुल कामिल व मुकम्मल है। लेकिन रोजे के जरिए सिर्फ अंबिया की तकलीद व इत्तिबा ही नहीं मकसूद, बल्कि इसके जरिए उस अजीम एहसान का शुक्र और उसकी अजमतों की बिरियाई का ऐलान भी है जो अल्लाह की तरफ से इंसानों को अता की गई। ये माहिसिया नुजूल कुरान का महीना है, इसमें अल्लाह की तरफ से इंसानों को वो हिदायत अता की गई जिसकी रोशनी में इंसान चल सकता है, जिसकी रोशनी में इंसान अपनी जिंदगी बसर कर सकता है, जिस पर अमल पैरा होकर इंसान दुनिया में भी कामयाब होगा और आखिरत में भी वो सुरखरू होगा, और यही अब एक वाहिद नजात का रास्ता है। इसके अलावा जितने भी रास्ते हैं वो इंसान को हकीकी राह से, सिराते मुस्तकीम से हटाने वाले रास्ते हैं। लिहाजा माहिसियाम के जरिए एक अहम तरीन मकसद ये भी है, और हमारे जहन में रोजा रखते हुए ये बात होनी चाहिए कि हम रोजा इसलिए भी रखते हैं ताकि हम उसका शुक्र अदा करें कि हमें इस माह मुबारक में इतनी अजीम किताब अता की गई है, इतना अजीम नुस्खा कीमिया अता किया गया है। अल्लामा शिबली रहमतुल्लाह अलैह के अल्फाज में अगर कहा जाए, उन्होंने सीरतुन नबी में रोजे के हवाले से जहां ये बात कही है कि इसके जरिए शुक्रगुजारी और अल्लाह की किब्रियाई भी मकसूद है, वो बयान करते हैं कि वो किताब इलाही, वो तालीम रब्बानी, वो हिदायत रूहानी जो इन अय्याम में इंसानों को अता हुई, जिसने उनको शैतान से फरिश्ता, जुल्माती से नूरानी बनाया, पस्ती व जिल्लत के अमीक गार से निकाल कर उनको औजे कमाल तक पहुंचाया, उनकी वहशत को तहजीब व अखलाक से, उनकी जहालत को इल्म व मारिफत से, उनकी नादानी को हिकमत व दानाई से, और उनकी तारीकी को बसीरत व रोशनी से बदल दिया, जिसने उनकी किस्मतों के पांसे उलट दिए और फजल व दौलत और खैर व बरकत के खजानों से उनके काशानों को मामूर किया, जिसने जर्रे बे मिकदार को आफताब और मुश्ते खाक को हमदोशे सुरैया बना दिया। कुरान पाक
इन अल्फाज में इस हकीकत की जानिब इशारा करता है, वली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, ताकि आप अल्लाह की किबरियाई बयान करो, ताकि आप अल्लाह की अजमत बयान करो उस चीज पर जो अल्लाह ने आपको हिदायत अता की है, जो आपको रहनुमाई अता की है। और इसी का ये नतीजा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर आज तक माहे सियाम में कुरान की तरफ लोग इतना माइल होते हैं, कुरान पाक को पढ़ते हैं, रातों में तहज्जुद गुजारी में तरावी में कुरान पाक सुनाया जाता है, कुरान पाक की तफसीर बयान की जाती है, कुरान पाक को समझने की कोशिश की जाती है। इस माहे मुबारक को कुरान पाक से एक खास मुनासबत है, जैसे फसल बहार में इंसान मामूली सी कोशिश करे तो वहां फसल उग आती है, इसी तरह से माहे मुबारक में इंसान कुरान पढ़ता है, अजीब कैफियत महसूस होती है, अजीब मानी का वरूद होता है। लिहाजा कुरान पाक का नुजूल जब इस महीने में हुआ तो रोजों के जरिए एक अहम तरीन मकसद ये भी है कि इंसान इस पर अल्लाह का शुक्र भी अदा करे और अल्लाह की किबरियाई भी बयान करे। रोजे इसके और भी बहुत से मकासिद हैं, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी बन जाओ, ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। तकवा का लफ्ज ये इतना वसीउल मानी है, इंसान अपने नफ्स को कंट्रोल कर ले, इंसान अपनी तमाम ख्वाहिशात पर काबू कर ले और जो भी उसको राह हक से हटाने वाली चीजें हैं उनसे इंसान इज्तिनाब करने वाला बन जाए और बातिल की हर चीज से, बातिल की हर शबीह से, बातिल के हर साए से अपने आप को दूर रखने वाला बन जाए। रोजे के जरिए यह मकसद है कि इंसान बातिल से कटकर बिल्कुल हक की राह पर गामजन हो जाए। बहरहाल रोजे के जहां बहुत से मकासिद हैं, वही अहम तरीन मकसद यह है कि अल्लाह की किबरियाई बयान की जाए, अल्लाह की अजमत के गुण गाए जाएं और अल्लाह का शुक्र अदा किया जाए। जब हम रोजा रखते हैं ये एहसास और ये कैफियत हमारे जहनो दिमाग में जरूर होनी चाहिए कि हम रोजा सिर्फ इसलिए नहीं रखते हैं कि ये रब का हुक्म है, रब का हुक्म है इसलिए रोजा रखना फर्ज है, जरूरी है, लेकिन इस कैफियत का पैदा किया जाना भी जरूरी है कि हम शुक्रगुजारी कर रहे हैं, हम उस चीज पर जो अल्लाह ने हमें हिदायत अता की है अल्लाह ही की किबरियाई बयान करेंगे, उसी के बारे में ये कहेंगे कि वही हिदायत देने वाला है, वही इंसान को तौफीक देने वाला है। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला हमें रोजे की सही कदर करने की तौफीक अता फरमाए और वली तुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून वाली कैफियत हमारे दिलो दिमाग में पैदा फरमाए। व आखिरु दुआना अनिल हमदुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।